ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى وقال تعالى ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها تمام تعریفیں حمد و ثنا بزرگی کبریائی بڑائی عظمت عزت و جلال شان و شوکت اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو اللہ رب العالمین ساری کائنات کا پالنہار ہے وہی معزز ہے وہی سب کچھ عطا کرنے والا ہے اسی کے ہاتھ میں سارے اختیارات ہیں ہم سب اس کے محتاج ہیں وہ کسی کا محتاج نہیں ہے درود و سلامتی ہو آپ کے ہمارے پیغمبر اسلام رحمت للعالمین سید للمرسلین خاتم النبیین محمد مصطفیٰ مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں زندگی میں جینے کا طریقہ سلیقہ سکھایا معزز اسلامی بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی دو سورتوں کی مختلف آیتیں تلاوت کی گئیں سورہ شمس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا قسم ہے نفس کی اور اس کے برابر کرنے کی قسم فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا اس نفس میں اللہ تعالیٰ نے خیر کے جذبات بھی ڈال دیے اور شر کے جذبات بھی ڈال دیے قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وہ آدمی کامیاب ہو گیا جو اس نے اس کو پاک کر لیا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا اور وہ آدمی نامراد ہوا ناکام ہوا جس نے نفس میں ان برائیوں کو چھپا لیا اس اپنے نفس میں رکھ لیا اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں انسانی نفس کے تعلق سے ایک بڑی بات بتائی کہ اللہ نے اس نفس کے اندر دو قسم کے جذبات رکھ دیے ہیں خیر کے جذبات بھی ہیں شر کے جذبات بھی ہیں اچھائی بھی ہے برائی بھی ہے لیکن اللہ کہتا ہے کہ ان خیر کے جذبات کو آپ پروان چڑھاؤ شر کے جذبات کو آپ ختم کرو اور اسے اپنے اندر ہی سما کر رکھو اور اسی لیے کہا کہ وہی کامیاب ہوگا جو اپنے دل میں پازیٹیو تھنگس کو پازیٹیو چیزیں کو پروان چڑھاتا ہے جو نگیٹیو تھاٹ ہے نگیٹیو تھنگس کو اگر آدمی پروان چڑھائے تو ناکام ہو جائے گا اللہ تعالیٰ نے بتایا تو کامیاب انسان وہ ہوگا تو میرے بھائیوں زندگی میں سب سے بڑا مشکل کام اپنے نفس کے خلاف جنگ کرنا ہے اپنے نفس سے لڑنا ہے آدمی دشمن کو ہرا دے کمال کی بات نہیں آدمی سامنے جنگ میں جیت جائے وہ کمال نہیں ہے اصل جیت نفس کے ساتھ جیت ہو نفس کے ساتھ آپ لڑائی
में जीत जाते ही असल वही कामयाबी है। अगर इस चीज़ पर अगर ध्यान नहीं देंगे तो बहुत सारी बुराइयाँ, बहुत सारे शर में इंसान मुब्तला हो जाता है। उसे खुद नहीं मालूम होता कि मैं क्या कर रहा हूँ, उसे खुद नहीं मालूम होता कि मेरे दिल के अंदर क्या क्या गलत जज्बात, गलत फीलिंग्स हैं। इससे पहले खुतबे में आपने दो खुतबे लगातार आपने इसी के ताल्लुक से आपने सुने थे कि दिल के अंदर जो कुछ फीलिंग्स हैं, किस कदर दिल सख्त हो जाते हैं, वो सारी चीज़ें आपने मालूम किए। उसके बाद दिल में जो पैदा होने वाले बहुत गंदी चीज़, जो एक बीमारी समझो, हसद के जज्बात, हसद की आग की वजह से आज किस कदर लोग तबाह हो रहे हैं, वो सारी चीज़ें आपने मालूम किए थे। इसी तरीके से और भी कितने गलत जज्बात हैं, इसके अंदर कितने शर हैं, इसको नहीं मालूम करेंगे, इसे नहीं बचेंगे तो आप ज़िंदगी में कभी कामयाब नहीं हो सकते। यही वजह है कि कई दुआएं ऐसे हैं जिसमें हमें यह तालीम दी गई कि नफ्स से होशियार रहो और नफ्स को हमेशा मलामत करो। जो आदमी नफ्स को कंट्रोल में रखता है और मलामत करता है, अल्लाह ताला को ऐसा बंदा बहुत पसंद है। सुबह शाम के अस्कार में दुआ सिखाई गई, या हय्यू या कय्यूम बिरहमती का अस्तगीथ, ऐ जिंदा रहने वाली जात, ऐ कायम रहने वाली जात, मैं तेरे रहमत के वसीले से तुझसे मदद तलब करता हूँ। अस्लिह ली शानी कुल्लह, ऐ अल्लाह मेरे मामलात की इस्लाह कर दे। वला तकिलनी इला नफ्सी तरफत आइन, पलक झपकने के बराबर भी तू मुझे मेरे नफ्स के हवाले ना कर। ये असल चीज़ है कि आदमी अगर नफ्स की बात मानने लगे तो बर्बाद हो जाएगा। असल नफ्स हमारी बात माने, लेकिन आज हम नफ्स की बात मान रहे हैं। जो दिल कहे वो सही है, जो दिल कहे उसकी ख्वाहिशात को पूरी करने, उसके अरमानों को पूरी करने में हम बिल्कुल लगे हुए हैं। वनऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना, आपने बार बार खुतबे में ये सुने होंगी, वनऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना, अल्लाह नफ्स में पैदा होने वाले शर से तू मुझे बचा लेना। اللهم اني اعوذ بك من شر نفسي, अल्लाह के रसूल दुआ करते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह मेरे नफ्स के शर से मैं तेरी पनाह में आता हूँ। तो मेरे भाइयों, जो आदमी अपने नफ्स के शर से बचा रहा और अपने दिल में अल्लाह का खौफ पैदा करा, तो ऐसा शख्स कामयाब है, जन्नत उसी के हक़ में है। कुरान ने कहा, वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही वनहा नफ्सा अनिल हवा, जो अपने रब के सामने खड़े होने से डरता रहा और अपने नफसानी ख्वाहिशात को ख़त्म किया, रोक कर रखा, फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा, गारंटी है उसके लिए जन्नत उसका ठिकाना है। तो इसीलिए हम में से हर एक को अपने नफ्स के शर को पहचाने और उससे बचने की कोशिश करें। इंसानी नफ्स के शर क्या हैं, उसके अंदर कितनी बुराइयां हैं, वो जानेंगे ही तभी हम गुनाह से बच सकते हैं, वो मालूम करेंगे तभी हम नफ्स की तरबियत कर सकते हैं, वो मालूम करेंगे तभी हम अपने आप को अल्लाह के करीब कर सकते हैं। जब तक उसके बारे में नहीं जानेंगे इंसानी नफ्स के शर को, उस वक्त तक आप कभी भी ना आप तौबा की तरफ आगे बढ़ सकते, ना आप गुनाहों से बच सकते, ना अल्लाह से करीब हो सकते। आज के खुतबे में हम इंसानी नफूस के जो शर हैं, क्या क्या बुरे जज्बात हैं, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह मुख्तसर मालूम करेंगे और मालूम करके जितना हो सके गुनाहों से बचने की और अपने आप को पाक करने की, अल्लाह से करीब होने की पूरी पूरी इंशाल्लाह मैं भी और आप भी कोशिश करेंगे इंशाल्लाह तबारक व तआला। सबसे पहली चीज़ मेरे भाइयों, इंसानी नफ्स हमेशा आपको ख्वाहिशात दिलाएगी, आरजुएं दिलाएगी। ज़िंदगी की लंबी लंबी ख्वाहिशात हैं, एम्बिशंस हैं, बहुत सारे ख्वाहिशात की वजह से लोग गुनाह में पड़ जाते हैं, अल्लाह से दूर हो जाते हैं। शैतान की पूरी कोशिश होती है कि इंसान को इस कदर एम्बिशन दिलाकर, ख्वाहिशात दिलाकर अल्लाह से दूर करें। यईदुहुम व युमन्नीहिम, अल्लाह कहता है कि शैतान वादा दिलाता है, आरजुएं दिलाता है, ज़िंदगी में ये कर ले, वो कर ले, फला चीज़ हासिल कर ले, इतनी लंबी लंबी आरजुएं ख्वाहिशात, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा लेकिन फिर भी कम निकले। ये इंसान के जज्बात हैं। उम्र नूह भी मिल जाए ना, तब भी इंसान की ख्वाहिशात ख़त्म नहीं होगी। और जो लोग दुनिया में हर ख्वाहिश को पूरी करने की कोशिश करते हैं, उन लोगों को डरना चाहिए। अल्लाह ताला कुरान में कहता है, वयौमा युअरदु अल्लज़ीना कफरू अलन नार, जिस दिन हम जहन्नम के सामने काफिरों को पेश करेंगे, उस वक्त काफिरों से कह देंगे, अज़हबतुम तय्यिबातिकुम फी हयातिकुम अद्दुनिया फस्तमतअतुम बिहा, तुमने ज़िंदगी में, दुनिया की ज़िंदगी में बहुत मौज मस्ती, पूरी ख्वाहिशात मुकम्मल कर ली, आज तुम्हें आखिरत में कुछ भी फ़ायदा नहीं है, आज हम तुम्हें जन्नत जैसी अजीम नेमत से महरूम करेंगे, क्योंकि तुमने दुनिया ही में सब कुछ मौज मस्ती कर ली, तुमने पूरी ख्वाहिशात मुकम्मल कर ली। मेरे भाइयों, दुनिया
आपको आरजुएं दिलाएगी, ख्वाहिशात दिलाएगी। इस दुनिया में हम ख्वाहिश करें गलत नहीं है, लेकिन ख्वाहिश अगर मुकम्मल ना हो तो उसी चक्कर में आखिरत को बर्बाद ना करें। ये दुनिया कितनी अजीब बात है, ये एक बार हंसाती है तो 100 बार रुलाएगी, ये एक खुशी देगी तो 100 गमों का सामना करना पड़ेगा, ये एक राहत मिलेगी तो 100 जख्म लेकर जाएगी। इसीलिए दुनिया के चक्कर में पड़कर नफ्स की बात मानकर ख्वाहिशात में मत डूब जाओ। बल तुसिरून अल हयात दुनिया, अल्लाह कहता है बल्कि तुम दुनियावी ज़िंदगी को प्रेफरेंस देते हो। वल आखिरत खैरु वाबका, और आखिरत बेहतर और ज़्यादा बाकी रहने वाली चीज़ है। तो मैं और आप ज़िंदगी में ख्वाहिश रखें कोई गलत नहीं है, लेकिन ख्वाहिशात की भी एक लिमिट है, आरज़ुओं की एक लिमिट है। पूरी तरीके से आखिरत को छोड़ कर, पूरी तरीके से नमाजों को छोड़ कर, अल्लाह से दूर होकर दुनिया की ख्वाहिशात को पूरी करने के चक्कर में नफ्स की बात मानकर अपने आप को तबाह मत करो। आज इंसान के आंखों में पर्दे पड़े हुए हैं, मैं क्या कर रहा हूं और मेरी लाइफस्टाइल कैसी है, उसे नहीं पता चल रहा कि नफ्स के धोखे में आकर वो इस कदर इस तरह की चीजें कर रहा है। इसी तरह दूसरी चीज नफ्स का शर यह है, इंसानी नफ्स का शर हिर्स व हवस लालच, बहुत ज्यादा हासिल करना, बहुत ज़्यादा दौलतें जमा करना, बहुत ज़्यादा इज्जतें मुझे मिले, बहुत सारी चीज़ें कसरत से मुझे मिले, यही चक्कर में पूरी ज़िंदगी गुजार लेता है। अल्लाह ताला कहता है अल्हाकुम अत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, ये जो कसरत कसरत तुम जो कंपटीशन करते हो दुनियावी लिहाज से, ऐसा लगता है कि तुम उसी वक्त तुम्हारी इस हवस हिर्स ख़त्म होगी, यहाँ तक कि लोग तुम्हें कब्र के हवाले करके आ जाएं। हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, और हकीकत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच बताया कि लौकान इब्न आदम वादियान मिन ज़हब, अगर इब्न आदम को 2 वादी भर के सोना दे दिया जाए, 2 वादी भर के सोना दे दिया जाए, कहेगा लब तगा थालिसा, अल्लाह एक तीसरी वादी भी मुझे चाहिए। ये नफ्स है ना, कभी भी बेजार नहीं होता दौलत के मामले में, इज्जत के मामले में, हमेशा वो हिर्स हवस का शिकार होता है। और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इब्न आदम को कब्र की मिट्टी ही उसकी हिर्स हवस को ख़त्म करेगी। दुनिया के मामले में हमें यही तालीम दी गई कि अगर आप ज़िंदगी में जीते हैं, दुनिया के लिहाज से आप अपने से नीचे लोगों को देखो, आखिरत के मामले में अपने से ऊपर लोगों को देखो। अगर आप 2 वक्त का खाते हैं, ऐसे लोगों को देखो जो 1 वक्त की रोटी भी मुयसर नहीं। अगर आप 15,000-10,000 कमाते हैं, ऐसे लोगों को देखो जो बेचारे महीने में 3,000 कमाने वाले हैं। ये दुनियावी लिहाज से हमारी ये सोच होनी चाहिए, आखिरत के लिहाज से अपने से ऊपर लोगों को देखो। अगर आप सिर्फ फ़र्ज नमाज पढ़ते हैं, ऐसे लोगों को देखो जो सुन्नत भी पढ़ते हैं, नफिल भी पढ़ते हैं। अगर आप फ़र्ज सुन्नत नफिल पढ़ते हैं, ऐसे लोगों को देखो जो तहज्जुद भी पढ़ते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, उनकी ज़िंदगी में दीनदारी है। नतीजे में आपके अंदर भी वो जज्बा पैदा होगा, आखिरत में आगे बढ़ने का एक शौक़ पैदा होगा। दुनियावी लिहाज से हमारी ये सोच होनी चाहिए, उखरवी लिहाज से हमारी ये सोच होनी चाहिए। तो हिर्स हवस के चक्कर में इंसान नफसानी ख्वाहिशात का पुजारी बन बैठा है, और इंसान नफ्स की बात मानकर वो अपनी ज़िंदगी तबाह कर रहा है। तो हिर्स हवस अच्छी चीज़ नहीं है। कनाअत, कनात को अपनाइए। कनात का मतलब यह है खूब मेहनत करो, खूब कोशिश करो, कोई गलत नहीं है, लेकिन मेहनत और कोशिश के बाद अल्लाह जो मुकद्दर में आपको रोज़ी देता है, जितना बिजनेस में आपको प्रॉफिट देता है, और उस पर शुक्र बजा लाओ, यही कनात है। हमेशा हिर्स हवस, हमेशा कहना ये ना मिला, ये ना रही, ये ना रही, यही चक्कर में पूरी ज़िंदगी सोच सोच कर बीमार होकर इस दुनिया से चले जाते हैं। तो इसीलिए मेरे भाइयों, दूसरा बहुत बड़ा नफ्स का शर यह है हिर्स हवस। और तीसरी चीज़ नफसानी शर इंतकाम का जज्बा। इंतकाम, हमेशा दूसरों से इंतकाम लेने का जज्बा, यहाँ तक कि जब तक बदला ना लो उस वक्त तक चैन नहीं है। नफ्स हमेशा उभारता है, भड़काता है कि फलां शख्स ने तेरे साथ ये किया, तू उसे इंतकाम लेना ही है। शरीयत ने इजाज़त दी है, अगर आपने किसी को तकलीफ़ दी है, किसी ने सताया है, आप बदला ले सकते हैं। आपको किसी ने थप्पड़ मारा तो आप भी एक थप्पड़ मार सकते हैं, लेकिन एक और ऑप्शन भी है, अगर आप माफ़ करते हैं, अगर आप उसे दरगुजर करते हैं, तो ये हिम्मत के कामों में से हैं। वला मन सबर व गफरा इन ज़ालिका लमिन अज़्मिल उमूर, जो सबर करे और माफ़ करे, ये बड़े हिम्मत के कामों में से हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो ताकत रखने के बावजूद भी सामने वाले को माफ़ कर देता है, अल्लाह उसे इज्जत और सरबुलंदी अता करता है। हम लोग
हमेशा इस चक्कर में रहते हैं कब मैं फुला से बदला लूं, कब मैं इंतकाम लूं, यही सोच, यही चक्कर, यही फिक्र। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए नमूना यह है कि मक्की ज़िंदगी में 13 साल तक काफिरों ने सताया, तकलीफ़ दी, सब नबी के ख़िलाफ़ साजिशें की, कत्ल करने की पूरी प्लानिंग की। सहाबा इकराम रिज़वान कितने कत्ल किए गए, कितने शहीद किए गए, यहाँ तक कि उनके घर बार छीन लिए गए, मक्के से उनको निकाल दिया गया, मदीने में रहने लगे सहाबा। जब मक्का फतह हुआ तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो सारे दुश्मन खड़े थे जिन्होंने नबी के ऊपर थूका था, जिन्होंने नबी के ख़िलाफ़ साजिशें की थी, जिन्होंने सहाबा को तकलीफ़ें दी थी। कौन थे? ख़ास रिश्तेदार थे, उनमें से चचा भी था, उसमें से ख़ास भाई भी थे, बहुत से लोग थे सहाबा के आपस के भाई लोग भी थे। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ क्या मामला किया? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि मैं आज तुम्हारे साथ क्या मामला करने वाला हूँ? उन्होंने कहा कि आप हमारे साथ अच्छा ही मामला करेंगे। अल्लाह के रसूल के अखलाक तो इतने आला थे कि दुश्मन भी तारीफ़ करने पर मजबूर था, आप तो हमारे साथ अच्छा मामला करेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सेंटेंस में मामला को रफा दफा कर दिया, ला तसरीब अलैकुमुल यौम फज़हबू व अंतुम तुलाका, आज तुम पर कोई गिरफ्त नहीं, कोई पकड़ नहीं, जाओ तुम सब आज़ाद हो, फन तुम उत्तुलखा, तुम जाओ तुम सब आज़ाद हो। ये सेंटेंस अल्लाह के रसूल ने उनके सामने कह दिया और सबको माफ़ कर दिया। ये कहना था पूरे मक्के वाले बैक वक्त ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह कलिमा पढ़ के इस्लाम में दाखिल हो गए। मेरे भाइयों, हमारे रिश्तेदारों में कितने लोगों ने हमें तकलीफ़ दी है, हमें सताया है, हम पर जुल्म किया है, लेकिन शरीयत ने हम लोगों को हमेशा से इस बात की इनकरेज की है, इस बात की अहमियत दी है कि तुम माफ़ करते हुए, बर्दाश्त करते हुए रिश्तों को निभाते चलो। आज छोटी छोटी गलती पर हमेशा से इंतकाम का जज्बा, ख्वातीन भी उनकी ये नेचुरली आदत होती है कि फला रिश्तेदार ने मेरे साथ ये किया, मैं बदला लेकर रहूँगी, मैं उसके साथ बुरा ही सोचूंगी, मैं थाट, ये सारी चीज़ें बर्बाद कर देते हैं। ये सब नफ्स की इताअत है, इंसानी नफूस इंतकाम का जज्बा इंतकाम को भड़काती है। ज़माने जाहिलियत में लोग इतने खून के प्यासे थे बदला लेने के, इंतकाम लेने के, कत्ल भी कर देते उसके बावजूद भी उनका दिल नहीं भरता, उनकी उस लाश की आँखों को, कान को, पैर को, हाथ को अलग अलग कर देते थे, पूरे तरीके से टुकड़े टुकड़े कर देते थे। ये इंतकाम का जज्बा था उन लोगों के अंदर। इस्लाम ने बताया ये तुम्हारे नफ्स के शर हैं, जब जब इस तरह के तुम्हारे जज्बात हों, इंतकाम के बजाय आप माफ़ी को अपनाओ और माफ़ करो, अल्लाह ताला तुम्हें इज्जत अदा करेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यही तालीम दी, सहाबा को भी यही तालीम दी, अगर आज हम दूसरों को माफ़ करेंगे इंशाअल्लाह हश्र के मैदान में रहमान हमें माफ़ करेगा, आज हम छोड़ कर देंगे अल्लाह ताला हमें छोड़ कर देगा। ये सिफत अपनाने की ज़रूरत है, लेकिन नफसानी शर कहता है कि इंतकाम लो, बदला लो। इसी तरीके से नफसानी शर, इंसानी नफ्स के अंदर शर यह भी है, गुस्सा, बात बात पर गुस्सा करना, ये नफ्स की वजह से है। छोटी छोटी बात पर गुस्सा करना, गुस्सा आया थप्पड़ मार दिया, गुस्सा आया बीवी को गाली दे दी, गुस्सा आया बच्चे को मार दिया, गुस्सा आया गाली बक दी। शरीयत कहती है कि एक कमाल की बात नहीं है कि तुम गुस्से का इजहार करो। देखो, गुस्सा आना गलत नहीं है, गुस्सा नेचुरली चीज़ है, इंसान की फितरत है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह फरमाते थे कि जिसके गुस्सा ना आए वो गधा है। गुस्सा आने चाहिए, लेकिन किसी को आप कुछ भी बोलते हैं गुस्सा ही नहीं आता, मतलब क्या हिस मर चुकी है उसकी। तो गुस्सा आना गलत नहीं है, लेकिन गुस्सा का इजहार करने की शरीयत अलाउ नहीं करती, इजाज़त नहीं देती। और फरमाया कि लई सदीद बिसरा, के पहलवान वो नहीं जो कुश्ती में किसी को पछाड़ दे, बल्कि पहलवान वो है जो गुस्से को पी जाए। और क़यामत के दिन ऐसे लोगों को फजीलत है जो ताकत रखने के बावजूद भी अपने गुस्से को पी जाते हैं। अल्लाह ताला क़यामत के दिन हूरों को खड़ा करेगा और कहेगा कि तूने ज़िंदगी में गुस्सा को पिया था, आज तेरे सामने इतने हूर हैं जिसे चाहे, जितने चाहे आप हूर को पसंद कर ले, अल्लाह इख्तियार देगा। हदीस है, बिल्कुल सही हदीस है, ये गुस्से को पीने की सिफत है। लेकिन इंसानी शर कहता है, इंसानी नफ्स कहता है कि गुस्से का इजहार कर, इसी गुस्से की वजह से आज कितने मसाइल पैदा हो जाते हैं। गुस्सा आया बीवी को तलाक दे दिया, गुस्सा आया उठाकर फेंक दिया, ये सारी चीज़ें गुस्से को ना कंट्रोल करने की वजह से है। तो इसीलिए सिर्फ बीपी की दवाएं खाना
ये कमाल नहीं है, बल्कि गुस्से को कंट्रोल करने का हुनर जानना और फजीलत को अपनाना, यही असल कमाल की बात है। इसी तरीके से मेरे भाइयों, इंसानी शर में से एक ये भी है कि हमेशा ख़ुद को बड़ा समझना, हमेशा ख़ुद को बड़ा समझना। मैं सबसे बड़ा हूँ और मेरे सामने सब लोग बेकार हैं और मेरी बात ही चलेगी, मेरे बात के अगेंस्ट एक भी मैं सुनना पसंद नहीं करता। अगर ये सिफत है तो ये नफ्सानी शर है, इसे बचाएं। देखो याद रखो, हमेशा खुद को कम समझो, हमेशा अपने आप को कम समझो, खुद को बड़ा मत समझो। इसीलिए हमें दुआ सिखाई गई, अल्लाहुम्मा जअलनी फी आईनी सगीरा, अल्लाह तू मुझे अपनी निगाह में छोटा रख, वजअल फी आयुनिन नासी कबीरा, लोगों की निगाह में तू मुझे बड़ा रख। तो लोग कहें हमारी बड़ाई की तारीफ करें, हम लोग अपने आप को बड़ा ना करें। इबलीस ने कोई शिरक का काम नहीं किया, अल्लाह ने हुक्म दिया इबलीस तो आदम को सजदा कर, तो उसने कहा कि मैं क्यों करूँ, आना खैरुम मिन, मैं तो उससे बेहतर हूँ, जबकि मैं आग से पैदा किया गया हूँ, आदम तो मिट्टी से पैदा किया गया है, मैं अफजल हूँ या वो अफजल है, इसलिए मैं नहीं करता। इबलीस को ये बड़ाई ने बर्बाद कर दी, उसने कोई शिरक का काम नहीं किया, इसी बड़ाई ने खुद को बड़ापन समझता हुआ अनापन आ गई उसके अंदर, अल्लाह ने उसे मर्दूत करार दिया, यहाँ से भगा दिया और अल्लाह ताला क़यामत तक उस पर लानत कर दिया। ये ख़ुद को हमेशा बड़ा समझना ये अच्छी बात नहीं है, इसके बजाय तवाज़ु इख्तियार करो, इंकिसारी पैदा करो, आजिज़ी। जितना ज़्यादा आप बढ़ते जाएंगे किसी भी मुआशरे में, किसी भी पोजीशन पर आप पहुंच जाए, कितनी बड़ी डिग्री क्यों ना हासिल कर ले, आप कितनी दौलत क्यों ना कमा लें, और आप कितने बड़े आलिम क्यों ना हो, कितने बड़े डिग्री होल्डर क्यों ना हो, कितनी बड़ी से बड़ी सैलरी लेने वाले क्यों ना हो, लेकिन हमेशा याद रखो आजिज़ी इंकिसारी को अपनाओ, तवाज़ु को अपनाओ, यही असल बात है। थोड़े पैसे कमा लिए कुछ चीजें पढ़ लिए, आज इंसान जो ना खुद को बड़ा समझने लगता है, और कुछ एजुकेशन हासिल कर लिया, ना माँ बाप की इज्जत, ना घर बार वालों की इज्जत, खुद को तकबर में उमदा कर लिया, ना खुद सलाम करते दूसरों को, ये अनापन ये तकबर उसे बर्बाद कर रही है नफ्स की इताअत की वजह से। इसीलिए इसके बारे में हमें होशियार रहने की जरूरत है, हमेशा इसकी इसलाह करें, कहीं हमारा नफ्स गुरूर में तो उमदा नहीं हो चुका, ये हमें फिक्र करने की ज़रूरत है। इसी तरह इंसानी नफूस के शर में से एक ये भी है कि शोहरत तलबी, हमेशा मशहूर होना। ये शोहरत तलबी ऐसी बुरी आदत है जो इंसान को रियाकारी मुतला कर देती है। मैं जो भी खैर के काम करता हूँ, जो भी अच्छाई करता हूँ, मैं चाहता हूँ कि उसे पब्लिक जानने की पूरी कोशिश करे, अल्लाह जाने तो यही बेहतर है। इन्नहु अलीमुम बिदाती सुदूर, वो सीनों की बातों को जानता है, लेकिन इंसानी नफ्स कहता है कि तू मशहूर हो जा, तेरी शोहरत हो, लोग तेरी तारीफ़ करें। इसीलिए ऐसे बहुत से लोगों को हमने देखा है, सिर्फ जिनका नाम भी अगर पोस्टर में ना आए तो गुस्सा हो जाते हैं, मैं इतना बड़ा, मेरा नाम नहीं आया, मुझे स्टेट में इज्जत नहीं दी गई, मेरी तकरीम नहीं की गई। ये सारी चीज़ें नफ्स के शर, नफ्स की इताअत की वजह से है। शोहरत के लिए भी अच्छी चीज़ नहीं मेरे भाइयों, इसी रियाकारी ने दिखावे ने लोगों को बर्बाद कर दिया, ये नफ्स के शर की वजह से है। हम में से हर एक को इस तरह बचना चाहिए कि अल्लाह के नज़दीक, फरिश्तों के नज़दीक हमारा मकाम बुलंद होगा, लेकिन हम लोगों को खुश करने के चक्कर में आखिरत बर्बाद कर देते हैं, और लोग कभी खुश नहीं होंगे आपसे। आप जितना भी कोशिश करो लोग खुश नहीं होंगे, सामने तारीफ करें, कल दूसरे दिन जाके आपके खिलाफ गाली बकेंगे, और ये पांच उंगली एक सा नहीं है, लोग हमेशा आपके खिलाफ माइनस पॉइंट देखेंगे, आपके अंदर क्या फॉल्ट है। आप हमेशा लोगों को खुश करने के चक्कर में पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर देते हैं। हमारी अगर कोशिश हो कि अल्लाह के नज़दीक मैं इज़्ज़त वाला बन जाऊँ, अल्लाह ताला मेरे अमल को जानता है, ये अगर जज्बा हो, अल्लाह ताला लोगों के दिलों में भी आपकी तारीफ़ को अल्लाह डाल देता है, और आप नहीं चाहते कि लोग तारीफ़ करें, लेकिन आपके नज़रों के सामने, आपके सामने आगे बढ़ लोग तारीफ़ करेंगे, ये अल्लाह की तरफ से इनाम हुआ करता है। तो ये नफ्स के शर इंसान को शोहरत तलबी में आमदा करती है। इसी तरीके से नफ्स के शर में से एक है कि हमेशा अपनी तारीफ़, खुद की तारीफ अच्छी चीज़ नहीं है। अल्लाह ने कहा फला तुज़क्कू अनफुसकुम, अपने आप को पाक मत बताओ, हुआ आलम बिमन इत्तक़ा, वो अच्छी तरह जानता है कौन मुत्तकी है, कौन तक़वा पर परहेजगार, अल्लाह जानता है। हमेशा खुद की बड़ाई बयान करना, तारीफ़ करना, ये अच्छी चीज़ नहीं है। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के सामने जब कोई तारीफ़ कर देता तो इतना परेशान हो जाते, दुआ करते अल्लाहुम्मा जअलनी मिम्मा यज़ुन्नून وجعل واغفر لي ما لا يعلمون
वला तुआखिज़नी बिमा यकूलून, यानी कहते थे अल्लाह जैसे लोग मेरे बारे में गुमान करते हैं अल्लाह तो मुझे वैसे ही बना दे, अल्लाह जो चीज़ें मेरे अंदर नहीं थी वो फिर भी तारीफ़ करते हैं अल्लाह तू मुझे माफ़ कर दे, मेरे कुछ गुनाह ऐसे ही जो तन्हाई में ही अल्लाह मैं नहीं जानता लेकिन इन लोगों को मुझे मालूम है लेकिन इन लोगों को नहीं मालूम है, अल्लाह वो मुझे माफ़ कर दे, अल्लाह तो क़यामत के दिन ये लोग जो मेरी गलत तारीफ़ करें हों अल्लाह तो मुझे उस पर मुआखज़ा ना कर। कितनी बेहतरीन दुआ है, अल्लाहुम्मा जअलनी मिम्मा यदुल्लून, अल्लाहुम्मा जअलनी मिम्मा यदुन्नून, वग़फिरली लिमा ला यअलमून, वला तुआखिज़नी बिमा यक़ूलून, ये उनकी आजिज़ी की दलील थी। तो इसीलिए हमेशा अपनी तारीफ़ करना अच्छी चीज़ नहीं है कि लोग तारीफ़ करें, अल्लाह ताला लोगों की ज़बान में तारीफ़ फैला लेता है, हम नहीं चाहते लेकिन फिर भी लोग तारीफ़ कर देते हैं तो अल्लाह की तरफ से इनाम है। जैसा कि सहाबी ने पूछा अल्लाह के रसूल मैं नहीं चाहता कि लोग मेरी तारीफ़ करें लेकिन फिर भी तारीफ़ कर देते हैं तो नबी ने फरमाया अल्लाह की तरफ से एक खुशखबरी है कि अल्लाह ताला दुनिया ही में नेक अमल की खुशखबरी लोगों की ज़बानी बता देता है, लोगों की ज़बानी ये तारीफ़ कर देता है। तो किसी की हिम्मत अफजाई के लिए कभी कभी तारीफ की जा सकती है, अल्लाह के रसूल ने किया था लेकिन आम तौर पर किसी के सामने उसकी तारीफ करना शरीयत ने इसे बिल्कुल नापसंद की है क्योंकि इंसानी नफ्स इससे शर्म मुबतला हो सकता है, इंसान अल्लाह से दूर होकर शैतान के वसवसे में आ सकता है। तो बहरहाल बताना मकसद है मेरे भाइयों, इस तरह हमारे नफ्स में बहुत सारे शर हैं, इसकी इसलाह करनी है। याद रखो कि इस नफ्स के शर को पाक करने के लिए, खुद को पाक साफ़ करने के लिए रमज़ान का महीना हमारे पास आ रहा है। रमज़ान एक बेहतरीन मौका है ख़ुद को पाक करने का। गुनाहों के दलदल में हम लोग इतने फंस चुके हैं, 11 महीने तक गुनाह पर गुनाह, गुनाह पर गुनाह, नाफरमानी पर नाफरमानी, पता नहीं क्या किरामन कातिबीन हमारे गुनाह को लिख लिख कर हमारे दफ्तर भर चुके हैं। अल्लाह ताला हमें अगर ज़िंदा रखा है, अगर मौका दे रहा है रमज़ान में हमारे नफ्स के शर की पाक की सफाई के लिए रमज़ान का महीना आता है। यह रमज़ान ये हकीकत में इंसानी नफूस को पाक करने के लिए आते हैं, गुनाहों से पाक करने के लिए आते हैं। ये रोज़ा हो, यह ज़कात हो, यह सदक़ा व खैरात हो, ये दुआएँ हों, यह तहज्जुद हों, तरावीह हों, ये सारी चीज़ें सुभान अल्लाह गुनाहों को धो देते हैं, गुनाहों को पाक कर देते हैं। इसीलिए कहा कि रोज़ा नफसानी ख्वाहिशात को कुचलने वाली चीज़ है और फरमाया कि मन इस्तता मिनकुम अल्बात फलयतज़वज, ऐ नौजवानों की जमातों तुम में से जो शादी की तखात रखते हैं वो शादी कर लें, निकाह कर लें, अगर नहीं हैसियत नहीं है तो रोज़ा रखें। फरमाया कि नफसानी ख्वाहिशात को कुचलने वाली चीज़ है, रोज़े कसरत से रखने का हुक्म दिया गया तो रोज़े के ज़रिए से आदमी बहुत सारे गुनाहों से बच जाता है। रोज़ा रखकर नज़रों की हिफाजत करता है, रोज़ा रखकर गाली नहीं बकता, रोज़ा रखकर गुनाह का काम नहीं करता, रोज़ा रखकर ये साबित करता है इंसान अल्लाह मैं तेरे लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ, अपने नफ्स को कुचलने के लिए भी तैयार हूँ, गोया कि इंसान इस रोज़े के ज़रिए साबित करना चाहता है। तो मेरे भाइयों रोज़ा एक बेहतरीन मौका है हमारी लाइफ को बदलने के लिए, टर्निंग पॉइंट है रमज़ान का महीना। इसीलिए मुझे और आपको हमेशा आने से पहले तैयार रहना चाहिए कि मैं इस आने वाले माह मुबारक के लिए मैं अपने नफ्स को पाक कर लूँगा, गुनाहों को धो लूँगा, ये फिक्र होनी चाहिए। लेकिन हम लोग इतने बिंदास ज़िंदगी गुजार रहे हैं गोया कि अल्लाह हमें पकड़ने वाला नहीं। असलाफ ऐसे थे जब भी उनके दिल में गुनाह के ख्याल आते जाते चराग के सामने अपने हाथ रखते और कहते अगर तू इस दुनिया की आग को बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखता क़यामत के दिन जहन्नम की आग को कहाँ बर्दाश्त करेगा, इसलिए तू ये गुनाह ना कर, ऐसे तरबियत करते थे। हम लोग कहाँ अपने नफ्स की तरबियत करते हैं। तस्किया नफ्स जो लफ्ज़ सुने हैं आप यही मतलब है इसका भी कि अपने नफ्स को पाक करें। दिलों में किस कदर गुनाह के ख्वाहिशात जज्बात हैं, हम पूरी ज़िंदगी गुनाह में गुनाह के दलदल में गंदे हो चुके हैं। पाक करें तहज्जुद के ज़रिए से, पाक करें रोज़े के अहतमाम के ज़रिए से, सदक़ा व खैरात के ज़रिए से पाक करें। हमदर्दी का एक लेसन है रोज़ा, साल के 11 महीने वो लोग जिनके घरों में चूल्हे नहीं जलते बेचारे वो दाने दाने के लिए तड़प जाते हैं, तरस जाते हैं। रोज़े के ज़रिए से, भूख के ज़रिए से हमारे नफ्स को ये बात बताई जाती है कि इंसान तो रोज़ा रखता है, भूख क्या चीज़ है तुझे मालूम होनी चाहिए, प्यास किस बात का नाम है तुझे मालूम होनी चाहिए। अगर तू देख तेरे नजरों के सामने तो एक महीना रोजा रखकर इतना तड़पता है और इतनी तकलीफ फेस करता है, वो लोग जो गरीब मिस्कीन मोहताज हैं जिनके पास रोजी रोटी नहीं है, जिनके पास तकलीफें ही तकलीफें ही, बता कि उसकी जिंदगी कैसे गुजर रही होगी।
तो इस रोज़े के ज़रिए से हमें बहुत सारे सबक है, उसमें से पूरा ख़ुलासा यह है कि अपने नफ्स को पाक करने के लिए रमज़ान का महीना आ रहा है, तो अपने नफ्स को पाक करो तहज्जुद के ज़रिए से। तहज्जुद में उठ कर रोया करो, माफ़ी मांगो, गुनाहों से पाक हो जाओ, ये असल चीज़ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें यही तालीम देते हैं कि अपने रूह को पाक करो। क़यामत के दिन ऐसे नफ्स को कहा जाएगा जो पाक साफ होकर आए, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिक, ऐ नफ्स मुतमइन्ना, ऐ पाक साफ नफ्स, दाखिल हो जा मेरे बंदे में, वदखुली जन्नती, मेरे जन्नत में दाखिल हो जा। इस नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना बनाए। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका नफ्सन बिका मुतमइन्ना, अल्लाह के नबी सल्लम दुआ करते थे, अल्लाह मैं तुझसे नफ्स मुतमइन्ना का सवाल करता हूँ, मेरा और आपका नफ्स, नफ्स अम्मारा जो बुराई का हुक्म देता है, इस नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना बनाने की ज़रूरत है। आज के इस खुतबे में यही पैगाम है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को अपने नफ्स का जायज़ा लेने, अपने आप को गुनाह से पाक करने की तौफीक अता फरमाए। जो भी हमारे नफ्स में जो शर हैं, जो बुराइयाँ हैं, अल्लाह ताला उनकी उस बुराई को, उस शर को हमसे दूर रखे। अल्लाह हमारे नफ्स में मोहब्बत इलाही, खैर के जज्बात, एक दूसरे के साथ उल्फत मोहब्बत और अच्छे अंदाज से पेश आने के जज्बात अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे दिलों में पैदा फरमाए। अल्लाह ताला हमें आने वाले माह मुबारक में खैर के काम करने, रोज़ों का अहतमाम करने, अल्लाह को राज़ी करने की अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें इस माह मुबारक में अल्लाह हमें सेहतमंद ज़िंदगी अता फरमाए। और जो लोग इस उम्मीद के साथ थे रमज़ान पालेंगे लेकिन वो रुख्सत हो गए, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह उनकी खबर कुशादा फरमाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। इंसान होने के नाते उनसे जो भी छोटी बड़ी गलतियाँ हो चुकी हों, अल्लाह ताला उनकी गलतियों को, उनकी कोताहियों को माफ़ फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे नफ्स में जो भी शुरूर हैं, जो भी शैतानी वसाविस हैं, अल्लाह ताला उसे दूर करें। अल्लाह ताला हमारे दिलों में ईमान और तक़वा पैदा फरमाए। आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल القرآن الحكيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك رفع رب حليم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم آت أنفسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان وقيام رمضان اللهم اجعلنا من المقبولين برحمتك يا رب العالمين اللهم يا شافي يا كافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين واغفر لنا ولوالدينا وامهاتنا وازواجنا وذرياتنا اجمعين برحمتك يا رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله على خير خلق نبينا وقدوتنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين